Hey everyone, welcome to my channel. Today in this video, I will discuss with you nature of human resource management. ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट एक ग्रुप होता है, एक लीडर बनता है इसका, जो क्या करता है, हमारे ह्यूमन रिसोर्स को मैनेज करता है। ह्यूमन रिसोर्स जो कंपनी में होते हैं उन सबको ये मैनेज करता है। तो चलिए इसके नेचर पढ़ते हैं। नंबर 1 इज यूनिवर्सल। जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है ये यूनिवर्सल है। यूनिवर्सल का मीनिंग है ये सब तरह के ऑर्गेनाइजेशंस में इम्प्लीमेंट होता है, चाहे वो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो, बिजनेस से रिलेटेड हो, एजुकेशन से, हेल्थ से, सोसाइटी से, और इसमें सारी तरह के मेंबर्स और लेवल्स आ जाते हैं मैनेजमेंट की। क्योंकि सभी ऑर्गेनाइजेशंस, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, वेदर इट इज गवर्नमेंट, बिजनेस, एजुकेशनल, सब में क्या करते हैं, ह्यूमंस वर्क करते हैं। और ह्यूमंस के लिए राइट के लिए जो मैनेजमेंट है या ह्यूमंस को ढंग से मैनेज करने के लिए जो स्टडी है उसे हम बोलते हैं ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। पार्ट ऑफ अ मैनेजमेंट डिसिप्लिन। जो हमारा ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है ये डिसिप्लिन का पार्ट है एक। क्योंकि इसमें जो इंडिपेंडेंट डिसिप्लिन लाते हैं वो लोगों में लाते हैं और उनके एरिया को इंक्रीज करते हैं, ताकि वो रीजनेबल एक्सटेंड तक क्या कर सकें, मैनेजमेंट के सारे प्रिंसिपल्स, टेक्निक्स, इन सब को क्या कर सकें, अप्लाई कर सकें। ये क्या होता है, पीपल ओरिएंटेड होता है। क्योंकि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का मतलब ही है ह्यूमन रिसोर्सेज को मैनेज करना, उन्हें ढंग से काम करना, उन्हें इम्प्लीमेंट करना। ये क्या करता है, ह्यूमन रिसोर्सेज को मैनेज करता है। चाहे वो इंडिविजुअल लोग हो, चाहे ऑर्गेनाइजेशन हो, लोगों की, सारे लोग आ जाते हैं अलग अलग लेवल के ऑर्गेनाइजेशंस के, और ये उनको एक्वायर करता है, उन्हें अच्छे से डेवलप करता है, उन्हें मोटिवेट करता है, और उन्हें मेथड्स, टेक्निक्स बताता है कि वो ऑर्गेनाइजेशन को कैसे हेल्दी वे से मेंटेन कर सकते हैं। हेल्दी वे का मतलब है कैसे ऑर्गेनाइजेशन में अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं। इट इज एक्शन ओरिएंटेड। जो हमारा ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है ये एक्शन ओरिएंटेड अप्रोच है। एक्शन ओरिएंटेड का मतलब है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में हम जो हमारे एम्प्लॉयज होते हैं उन्हें पॉलिसीज बताते हैं, प्रैक्टिस बताते हैं कि हम मैनेज कैसे कर सकते हैं। इनके लीडर्स होते हैं और जो उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं और पॉलिसीज में क्या करके मेंटेन करके रखते हैं, बैलेंस मेंटेन करके रखते हैं। इट इज गोल ओरिएंटेड। जो हमारा ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है ये गोल ओरिएंटेड है। गोल के अकॉर्डिंग ही हम क्या करते हैं, अपने रिसोर्सेज यानी हमने अपने ह्यूमंस को ट्रेंड करते हैं ताकि वो क्या कर सके, ऑर्गेनाइजेशन की गोल्स को कंप्लीट कर सके। उन्हें उस अकॉर्डिंग स्ट्रैटेजीज बताते हैं, उन्हें पर्सनल टेक्निक्स बताते हैं। पर्सनल टेक्निक्स का मतलब है स्टाफ को टेक्निक्स बताते हैं कि जिस वजह से वो क्या कर सकते हैं, अपने गोल को अचीव कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव। जो हमारा ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है ये लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव है मैनेजमेंट के लिए। क्योंकि ह्यूमन रिसोर्स को डेवलप करना, उसको एक लेवल पे लाना, उसमें टाइम लगता है। मैनेजर्स को इन्वेस्ट करना पड़ता है ह्यूमन रिसोर्स में, ताकि वो फ्यूचर में ऑर्गेनाइजेशन के लिए कैपेबल साबित हो, नॉलेजेबल साबित हो और ऑर्गेनाइजेशन के लिए बेनिफिट का काम करे। इंटीग्रेटेड मैकेनिज्म। जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है ये क्या करता है, ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को और जो पर्सनल गोल्स हैं हर एक इंडिविजुअल के, उनको इंटीग्रेट मिला के क्या करता है, काम करता है, ताकि ऑर्गेनाइजेशन को भी बेनिफिट हो और ह्यूमन रिसोर्स को भी बेनिफिट हो। डेवलपमेंट ओरिएंटेड। जो हमारा ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है ये डेवलपमेंट ओरिएंटेड अप्रोच है। मतलब इन शॉर्ट ये ओवरऑल डेवलपमेंट चाहता है। इट एम्स एट द डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन रिसोर्स। इसका सबसे बड़ा टारगेट क्या है, ह्यूमन रिसोर्स की डेवलपमेंट होना, उनको ट्रेनिंग करना, उनको डेवलप करना, उनकी नॉलेज को इंक्रीज करना और उनकी इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग उनकी स्किल्स को एनहांस करना, इम्प्रूव करना। HRM जो है ये कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है, ये लगातार चलती है। इट हैज़ टू रेगुलरली एक्सेस द ह्यूमन रिसोर्सेज। इसको ह्यूमन रिसोर्सेज को रेगुलरली एक्सेस करना पड़ता है और प्लान करती है कि हम ह्यूमन रिसोर्स नीड को ऑर्गेनाइजेशन में कैसे मीट कर सकते हैं। क्योंकि जो ह्यूमन रिसोर्सेज की नीड्स हैं वो हमेशा हमेशा चेंज होती रहती है। सपोज अगर कोई पर्सन कंपनी में एडमिट हुआ है तो उसे जर्नली क्या चाहिए, पहले तो कोई पर्सन, अगर किसी ने ग्रेजुएशन कंप्लीट की तो उसे क्या चाहिए, मुझे जॉब मिल जाए। जॉब सपोज कीजिए उसे मिल भी गई 20 या 30K के आसपास, तो अब वो जॉब करते हुए उसे हो गया 1 साल 2 साल या मैक्सिमम 5 ईयर्स। अब वो क्या चाहेगा कि मुझ में सैलरी में क्या हो जाए, मेरी सैलरी में इंक्रीमेंट हो जाए। तो उस अकॉर्डिंग हर एक सिचुएशन पे नीड्स क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है, और उन सबको मैनेज करना ही हमारा क्या है, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के नेचर में यूनिवर्सल है कि ये सारी जगह एप्लीकेबल है। मैनेजमेंट डिसिप्लिन का टाइप है,
पीपल ओरिएंटेड लोगो से रिलेटेड है, एक्शन ओरिएंटेड काम से रिलेटेड है, गोल ओरिएंटेड जो कंपनी का ऑब्जेक्टिव है, ह्यूमंस का ऑब्जेक्टिव है, उन्हें कंप्लीट करने में हेल्प करता है, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव लंबा चलता है, इंटीग्रेटेड मैकेनिज्म सबको साथ में लेके काम करता है, डेवलपमेंट ओरिएंटेड डेवलपमेंट का काम करता है, एंड इट इज़ अ कंटिन्यूस प्रोसेस। और ये प्रोसेस कैसी चलती है? कॉन्टिन्यूस चलती है। होप कि आप सबको ये नेचर समझ आ गए होंगे। अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन के थ्रू पूछ सकते हैं, और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।